नन्ही सी आंखें और मुड़ी हुई उंगलियां थी। ये बात तब की है जब दुनिया मेरे लिए सोई हुई थी। नंगे से शरीर पे नया कपड़ा पहनाता था। ईद दिवाली की समझ नहीं थी, फिर भी हर फेस्टिवल मेरे साथ मनाता था। घर में खाने के वांदे थे पर एफडी में पैसा जोड़ रखा था। घर में खाने के वांदे थे पर एफडी में पैसा जोड़ रखा था और उसके खुद के सपने अधूरे थे पर मेरे लिए सपने बुने जा रहा था। ये बात तब की थी जब दुनिया मेरे लिए सोई हुई थी। वक्त कटा, साल बढ़ा, पर तब भी सब अनजान था। मैं फिर भी उसकी जान था। बिस्तर को गीला करना हो या फिर रातों को रोना, एक बाप ही था जिससे छीना मैंने उसका सोना था। सुबह फजर तक गोदी में खिलाता, झूले में हिलाता, फिर दिन में कमाता, शाम को फिर घर चला आता। कभी खुद से परेशान, कभी दुनिया का सताया था। एक बाप ही था जिसने मुझे रोते को हंसाया था। अल्फाजों से तो गूंगा था मैं, पर वो मेरे इशारे समझ रहा था। मैं खुद इस बात से हैरान हूं आज कि वो मुझे किस तरह पढ़ रहा था। पापा तो छोड़ो, अभी आ भी नहीं निकला था मेरे मुंह से, पर वो मेरी हर फरमाइशों को पूरा कर रहा था। और मैं भी उसके लाड प्यार में ढलने लगा था। घर से वो निकल ना जाए, उसके कदमों पे नजर रखने लगा था। और मुद्दे तो हजार थे बाजार में उसके पास, पर कब ढल जाएगा सूरज, उसको इसका इंतजार लगने लगा था। और मैं भी दरवाजे की चौखट को ताकता रहता था। जब होती थी दस्तक तो वाकर से अपनी झांकता रहता था। देखकर उसकी शक्ल में दूर से चिल्लाता था। जो भी इशारे मुझे आते थे उसे अपने करीब बुलाता था। वो भी छोड़ छाड़ कर सब कुछ मुझे सीने से लगाता था। कभी हवा में उछालता, कभी करतब दिखाता था। मेरी एक मुस्कान के लिए कभी हाथी कभी घोड़ा बन जाता था। और सो सकूं रात भर सकूं के साथ, इसलिए पूरी रात एक करवट में गुजारता था। सो सकूं पूरी रात सुकून के साथ, इसलिए पूरी रात एक करवट में गुजारता था। पर वो बचपन था, शायद अब सो चुका था। और मैं जवानी की दहलीज में कदम रखने लगा था। उसकी कुर्बानी को उसका फर्ज समझने लगा था। उसकी कुर्बानी को उसका फर्ज समझने लगा था। चाहे वो फिर खुद बिना पंखे के सोना हो, या पुराना कपड़ा पहनना और मुझे नया पहनाना हो, या तपते हुए बुखार में वो ठंडे माथे पर रखी हुई पट्टियां हो, या मेरी हर जिद के आगे झुक जाना हो। वो बचपन था जो गुजर गया, वो रिश्ता था जो सिकुड़ गया। और मैं उस कुर्बानी के बोझ को भूल नहीं पाया, उठा नहीं पाया, इसलिए वो शहर में उसे कहीं दूर अकेला छोड़ आया। नया शहर था, नए शहर की हवा मुझ पे चढ़ने लगी थी। अपने बाप की हर नसीहत मुझे बचपना लगने लगी थी। क्या जरूरत है बाप को, ये सोच मुझ में पलने लगी थी। क्या जरूरत है बाप की, ये सोच मुझ में पलने लगी थी। और उधर मेरा बाप बेचैन था मेरी याद में कि कुछ दिन के लिए तो घर आजा बेटा, बस यही था उसकी फरियाद में। और मैं उससे हिसाब लेने लगा था जो दुनिया का कर्जदार बन चुका था। क्या जरूरत है पापा तुम्हें पैसे की, अभी ये सवाल करने लगा था। अब घड़ी का कांटा फिर से पलट चुका था। कल तक मैं किसी का बेटा था, आज किसी का बाप बन चुका था। और हसरतों का स्वेटर मैं भी बुनने लगा था। कल क्या करेगा मेरा बेटा, मैं भी यही सोचने लगा था। अब दुनिया में ना उससे आगे कोई था, ना उससे पीछे कोई था। मुझ में एक जज्बात उमड़ने लगा था, जिस जज्बात से मैं हमेशा अनजान था कि कल क्या गुजरी होगी मेरे बाप पे। अब मुझे ये समझ आने लगा था, बेलस मोहब्बत की मूरत होता है बाप। जो लफ्जों से ना बुना जाए, कलमों से ना लिखा जाए, वो होता है बाप। जो रोते हुए को हंसा दे, खुद को मजदूर बनाकर भी तुम्हें खड़ा कर दे, वो होता है बाप। और ये एक मैसेज मैं पूरी आवाम से करना चाहूंगा मेरे दोस्तों। एक रोज तुम्हें एहसास जरूर होगा कि मसरूफ तुम थे, उम्र दराज वो होगा। कि मसरूफ तुम थे, उम्र दराज वो होगा। उंगली पकड़ कर चला करते थे, आज वही छड़ी का तलबगार होगा। जिसकी उंगली पकड़कर चला करते थे, आज वही छड़ी का तलबगार होगा। और जिसके सदके में जी रहे हो आज, कल वो ना रहे तो क्या होगा। पर अभी वक्त बचा है, कुछ खास तुम्हारे पास।
तब तक जब तक बाप का साया तुम्हारे साथ होगा और तुम्हें जन्नत के तलबगार हो। अगर तुम जन्नत के तलबगार हो तो सीने से लगा लेना, क्योंकि वो ही कल जन्नत का सरदार होगा। सब गिले शिकवे मिटा के चिपक जाना उसको, क्योंकि आज वो है तुम्हारे पास, कल न जाने तुम्हारे साथ न होगा। और मैं इस कविता का कोई नाम नहीं रख पाया दोस्तों, क्योंकि मैं बाप को एक लफ्ज में बयां नहीं कर पाया दोस्तों। मैं बाप को एक लफ्ज में बयां नहीं कर पाया दोस्तों। नमस्कार।